हेलो एवरीवन, 26 जुलाई को हमने अपने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें हमने रेन इंडस्ट्रीज़ के चार्ट को एनालाइज़ किया था। और तब हमने बात की थी कि अगर ये स्टॉक 164 के टारगेट प्राइस लेवल को टच करता है तभी हमारी यहाँ से एक बाइंग पोजीशन जो है वो बनती है। एंड यू कैन सी कितने परफेक्टली यहाँ से स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया। एंड देन हमने जो टारगेट डिस्कस किया था दैट वाज 174। तो हमारा यहाँ पर 174 का टारगेट जो है वो कंप्लीट हो गया है। सो अभी अगर हम अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए बात करें कि हमारे क्या टारगेट्स रह सकते हैं, तो जो सबसे पहला टारगेट हमारा यहाँ पर होगा तो वो टारगेट हमारा तभी है कि अगर यहाँ पर 178 का जो प्राइस लेवल है अगर ये ब्रेक होता है तब हम अपने इस स्टॉक को 185 एंड 190 के लेवल तक भी जाता हुआ देख सकते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। सो इफ़ यू लाइक इट सो प्लीज़ डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू सो मच।